जय हिंद। नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस प्रोग्रामर ग्रेड सेकंड इंटरव्यू लेटर और कंप्यूटर ऑपरेटर टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड के बारे में। दोस्तों यहाँ पर आपका जो एडमिट कार्ड है वो आ चुका है। दोस्तों प्रोग्रामर ग्रेड सेकंड इंटरव्यू लेटर और टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको इसे डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। दोस्तों आप अपने फॉर्म को है वो डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये देखिए यहाँ पर यह आ चुका है डाउनलोड प्रोग्रामर सेकंड इंटरव्यू लेटर। और यहाँ पे दोस्तों आप इसे यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको करके दिखा देता हूँ। दोस्तों ये देखिए ये पोर्टल यहाँ पे ओपन हो गया है। दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आपको जो पंजीकरण संख्या वो डालनी होगी। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर अपना जेंडर चुने, ठीक है दोस्तों। उम्र के मूल निवासी, यहाँ पर दोस्तों आप हाँ या नहीं में ऑप्शन दें। यहाँ पर श्रेणी का चयन करें सत्यापन कोड दर्ज करके और यहाँ पर विवरण मान्य करें। दोस्तों ठीक है, इस प्रकार आप अपना जो एडमिट कार्ड है वो देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको इसका और दिखा देता हूँ कंप्यूटर ऑपरेटर टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड। यहाँ पर दोस्तों ये रहा, यहाँ पे आप क्लिक करके इसको देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों ओपन हो रहा है अभी। यहाँ पर पंजीकरण संख्या, डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर जेंडर और यहाँ पर ये कोड डालकर एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ठीक है, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।